दोस्तों इसी चैनल पे हमने आज से 74 दिन पहले एक वीडियो डाली थी जिसका टाइटल हमने दिया था कि अपने मोबाइल से फ़नी रिंगटोन कैसे डाउनलोड करें। जी हाँ दोस्तों, मैंने ये टाइटल दिया था, उसका दूसरा टाइटल ये था हाउ टू डाउनलोड फ़नी रिंगटोन। तो यहाँ पे क्या हुआ कि बहुत सारे लोगों ने देखा तो वीडियो को, लेकिन वहाँ पे वीडियो का रिस्पॉन्स सही नहीं मिला हमें, और वहाँ पे 2 डिसलाइक कर दिए और 3 लाइक भी किए। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं कन्फर्मली आपको 2 ऐसी वेबसाइट लेके आया हूँ जहाँ से आप ढेरों रिंगटोन यानी कि फ़नी रिंगटोन आप अपने मोबाइल में या किसी भी वीडियो के बैकग्राउंड में लगा सकते हो अगर आप फ़नी वीडियो बनाते हो। बहुत ही अच्छी मैं 2 वेबसाइट आपको बताऊंगा। वीडियो के नीचे हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, या तो आप सीधा डाउनलोड कर सकते हो वहां से जहां पे मैं अभी बताऊंगा आपको। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक, क्योंकि वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है। दोस्तों मैं हूं इस चैनल का होस्ट, आपका अपना दोस्त बिमलेश कुमार। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और चलिए दोस्तों आ जाते हैं। आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र होगा एक, जैसा कि दोस्तों अभी मैं आपको दिखा देता हूं। इस तरीके का क्रोम ब्राउज़र आपको मिल जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट नंबर की आपको वेबसाइट डालनी है। चलिए हम वेबसाइट बता देते हैं इस तरीके से। जैसा कि यहाँ पे आपको डाल देना है, क्या डालना है, यहाँ पे डालना है MIXKIT, ठीक है, मिक्स किट। इस तरीके डालना है, डॉट लगाने CO लिख देना है, केवल CO लिखना है, ठीक है। यहाँ पे mixkit.co इस तरीके से आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ देर के लिए वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा नेटवर्क थोड़ा डाउन है। तो दोस्तों सीधा वेबसाइट आपको यहाँ पे खोल के लेके आएगी। तो दोस्तों वेबसाइट यहाँ पे आपको सीधा लेके आएगी। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको ऊपर स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक और यहाँ पे साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। इस तरीके से इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ढेरों साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है, ढेरों आपको रिंगटोन मिल जाएंगी, यानी कि साउंड जैसी, ठीक है, इफेक्ट जैसी आप अपनी वीडियो में लगा सकते हो बिल्कुल सिंपल तरीके से। दोस्तों यहाँ पे आपको बस क्या करना होगा, बस सिंपल से वीडियो को समझना है। अभी छोड़ के मत जाना वीडियो को, क्योंकि इसमें बहुत कुछ बताऊंगा। तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो, ऊपर यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो जिसकी चाहिए। जैसे हमें डॉग की चाहिए, डॉग की सर्च किया, यहाँ पे इस तरीके से हमने सर्च कर दी, ठीक है। सर्च करने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाएगी, नीचे शो हो जाएगी आपको। तो जैसा कि दोस्तों आपको यहाँ नज़र आ रही होगी, जैसे कि बहुत सारी यहाँ पे आपको रिंगटोन नज़र आ रही होंगी, ठीक है, डॉगी की। जैसे हम क्लिक करके आपको दिखा देते हैं इस तरीके से, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी हैं, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों आपको कोई पसंद आ जाती है एक, तो आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ पे आपको ये डाउनलोड का चिन्ह दिख रहा होगा, लोगो, यहाँ पे आपको इस तरीके से टैप कर देना है। और यहाँ पे ये बोल रहा है मोबाइल यूज़र, यानी कि आपको नीचे लिखा है कन्फर्म डाउनलोड फ्रॉम मोबाइल डिवाइस, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे, क्लिक करने से सिंपल से आपको इसे कट कर देना है। जैसे आप कट करोगे नीचे आपकी डाउनलोड होने लगेगी, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, ये देखो डाउनलोड हो चुकी है कंप्लीट। और करके मैं आपको दिखाता हूँ। इस पर क्लिक करते हैं, कन्फर्म पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा ये डाउनलोड स्टार्टर, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हम हटा देते हैं तो यहाँ पे डाउनलोड हो गई होगी। जैसा कि दोस्तों आपको यहाँ नज़र आ रही होगी, देखो ये डाउनलोड हो चुकी हैं। इस तरीके से कर लेनी है दोस्तों। आप सर्च करके भी कर सकते हो, आपको यहाँ पे देख कर भी कर सकते हो आप। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ से देख लो, ठीक है, यहाँ से देख लो, यहाँ से देख कर भी ऐसे सिंपल से क्लिक करोगे और कन्फर्म यूज़र पर क्लिक करोगे, और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे ये डाउनलोड हो रही है, ठीक है, 7 MB, ठीक है, इस तरीके से। अब दोस्तों यहाँ पे हम इसे हटा देते हैं और ये देखो डाउनलोड हो रही है, क्लियर डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है, ये डाउनलोड हो चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे ये तो मैंने कंफर्म आपको बता दिया। आप यहाँ से वीडियो, म्यूजिक वगैरह भी सब यूज़ कर सकते हैं, विदाउट कॉपीराइट है, कोई कॉपीराइट नहीं है यहाँ पे, आपको रॉयल्टी फ्री, ठीक है, कॉपीराइट फ्री आपको सब कुछ दिया जाता है यहाँ पे, और भी सब कुछ आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे एक वेबसाइट तो हमने ये बता दी। दूसरी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी, ठीक है, यहाँ पे सर्च करें। ये तो बहुत सारी आपको मिल जाएंगी यूट्यूब लाइब्रेरी के बारे में आपको पता होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप खोल नहीं पाते हो इसे। तो यहाँ पे यूट्यूब लाइब्रेरी सर्च करना है आपको इस तरीके से, और यहाँ पे यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे तो आपको ये लगेगा कि हम यूट्यूब पे चले गए, लेकिन यूट्यूब पे आप नहीं गए हो, आप गए हो आपका जो चैनल डैशबोर्ड है उस पर चलो जाओगे आप सीधे। तो यहाँ पे आपको कुछ देर के लिए वेट कर लेना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आपका इंटरनेट स्पीड है तो अच्छी बात है, नहीं है तो यहाँ पे आपको वेट कर लेना होगा।
होगा। आपको इस तरीके से यहाँ पे इंटरफेस मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे खुल रहा है अभी थोड़ा थोड़ा। यहाँ पे खुलने के बाद क्लियर यहाँ पे आपको इस तरीके से मैं दिखा देता हूँ थोड़ा जूम करके, जैसा कि आपको यहाँ पे इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको मिल जाएगा साउंड इफेक्ट। साउंड इफेक्ट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे इस तरीके से साउंड इफेक्ट पे बहुत सारे साउंड आ जाते हैं और यहाँ पे आप ऊपर सर्च भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं कंफर्म बता दूँ, यहाँ पे जब सर्च करोगे आप तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ आपको कर लेनी है, जैसे आप कोई सर्च कर रहे हो तो यहाँ पे कैटेगरी आपको यहाँ पे देख लेनी है कौन सी कैटेगरी का चाहिए। यहाँ पे आप वो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें ये अप्लाई कर सकते हो उसी हिसाब से। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, जैसे कि आप यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करते हो इस तरीके से, तो यहाँ पे आपको कुछ टाइटल ट्रैक जो भी आप चाहिए वो कंफर्म करके यहाँ पे क्लिक करके लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप बहुत सारे इफेक्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप सीधा यहाँ पे जैसे आपको ये वाला चाहिए, ठीक है, जैसे आपको ये वाला चाहिए तो इसके जस्ट सामने आना है, ये देखो डाउनलोड लिखा है, यहाँ पे क्लिक कर देना है और सीधा डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ से हम बाहर निकल के आ जाते हैं। दोस्तों इस तरीके से आप रिंगटोन को या फनी रिंगटोन को या कहें साउंड इफेक्ट को, एकदम फनी साउंड इफेक्ट को अपनी वीडियो में लगा के अपनी वीडियो को ग्रो कर सकते हो। दोस्तों कोई सुझाव हो, कोई प्रॉब्लम आई कमेंट सेक्शन में जरूर दें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो लेके आपके लिए, तब तक के लिए विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।